ना बड़ा देख नुकसान के हुआ। तोरा दिया दवाई हमार खड़ी चल थी क्या गई। गाड़ी? देख के तोरा दिया दवाई हमार चल देखो तो गई। घर का क्या हाल हुआ, यहाँ तक जी खतरे न को हुआ। मारी रानी बोल का कइलू। नहीं पड़ी थी क्या? हाँ यहीं का देखो घर उर सब वो हो गया है। देख सामने पेट्रोल पंप है, वो बच गया। तो पेट्रोल पंप उधर था ना, हाँ, तो यार सिलेंडर फटता तो मुड़ तक नहीं जाता। इधर ही गया मतलब उसमें वीडियो में तो बहुत ज्यादा होते